गुड मॉर्निंग सभी को। तो ये रहा आज का मेरा कैंप। यहाँ पे आज मेरा रात गुजरा, तो आज यहाँ से निकल जाना है। आप लोग भी अगर कैंपिंग का मज़ा लेना चाहेंगे तो मेरे से भी कांटेक्ट कर सकते हैं, और इंटरनेट पे भी बहुत अच्छा एक्सपीरियंस होगा तो 1 नाइट्स के लिए। अब खुद आके यहाँ पे एक्सपीरियंस कर सकते हैं फ्रेंड्स। देखिए ये है मेरा आज का रात। यहाँ पे ठंडी भी इतना ज़्यादा होगा नहीं यहाँ पे, जितना सोच के ठंडी लगेगा बोलते हैं, लेकिन उतना ठंडी होगा नहीं यहाँ पे। बहुत ही अच्छा, बहुत ही शानदार होगा। ये देखिए ये मेरा कैंप, मेरा टेंट है। आज बहुत ही मज़ा आया। ये खुद का मैंने घर से लेके आया था, लेकिन इसका ज़रूरत पड़ा नहीं। 2 कंबल इसी में मिला था, 2 ब्लैंकेट, तो यही ब्लैंकेट काफ़ी था। मैंने 2 भी एक ही ब्लैंकेट यूज़ किया था रात को, और ये बेकार ये काम आया नहीं। अभी जाके मैं गाड़ी में इसको लोड कर देता हूँ फ्रेंड्स। अगर आप आएंगे तो इसका नीचे डिस्क्रिप्शन में मेरा लिंक या मेरा नंबर होगा, वहाँ पे फ़ोन करके मेरे से कांटेक्ट कर सकते हैं फ्रेंड्स। और रेट क्या पड़ेगा, फ़ोन का क्या क्या मतलब सुविधाएं यहाँ पे मिलेगा, वो सारा मैं आपको बता देता हूँ।